ਸੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ 4 ਗਣਿਤ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 5 ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ 5.7 ਕਰਾਂਗੇ ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਆਂ ਬੱਚੋ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜੋੜ ਕਰੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਕਰਨੇ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਹੈ ਬੱਚੋ 8 ਕਿਲੋ 450 ਗ੍ਰਾਮ ਤੇ 1 ਕਿਲੋ 210 ਗ੍ਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਜੋੜ ਕਰਨਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ 8 ਕਿਲੋ ਗ੍ਰਾਮ चार सौ पा ग्राम यदा जोड़ करना अपने एक किलो ग्राम सौ दस ग्राम ठीक है चलो जोड़ करते हैं बच्चों ग्राम कि बनेगा बच्चों जीरो पाँच एक छे चार दो छे तो किलोग्राम कि बनेगा बच्चों अठ एक नौ ठीक है बच्चों नौ किलोग्राम बनेगा ठीक है अगे देखो पांच है बच्चों पज किलोग्राम छे सौ पचहत्तर ग्राम दो किलोग्राम दो सौ ग्राम ठीक है यदि अपने जोड़ करना ग्राम की बन गया बच्चों पस एक कैरी सत्त एक अठ छो अठ किलोग्राम कि बन गया बच्चों दो सत सत किलोग्राम अठ सौ अस्सी ग्राम ठीक है बच्चों तीन किलोग्राम दो सौ पच्ची ग्राम ठीक है तो आप कही सत किलोग्राम सौ सताई ग्राम जोड़ करना सत बारह एक कैरी दो चार एक पाँच सत दो, दो किलोग्राम कि हो गया बच्चों किलोग्राम होगा सत तीन दस दस किलोग्राम वंजा ग्राम अग्न देखो तीन पंजा ग्राम एक किलोग्राम चार सौ ग्राम ठीक है जोड़ करना बच्चों ग्राम कितना आ गया बच्चों जीरो ते, ते किलोग्राम बच्चों तीन एक चार चार किलोग्राम तो चार सौ पाँ ग्राम ठीक है बच्चों अगे देखो नौ किलोग्राम सौ ग्राम किलोग्राम तो पचहत्तर ग्राम ठीक है बच्चों जोड़ करते हैं सात एक, एक सौ पचहत्तर ग्राम तो किलोग्राम कि हो गया बच्चों नौ पौदा चौदह किलोग्राम एक सौ पचहत्तर ग्राम ठीक है बच्चों अगे देख चार किलोग्राम सौ पाँ ग्राम छे किलोग्राम दो सौ पचहत्र ग्राम सत पारह इकैरी छत सत्त दो नौ तो किलोग्राम कि हो जाए चो दस दस किलोग्राम नौ सौ पच्ची ग्राम अगे देखो कटौ करना आपने घटौ करो जिमें आप ने जोड़ कर इसी तरह आपने घटौ करना चलो शुरू कर दिया किलोग्राम तो अठ सौ पताली ग्राम दो किलोग्राम सौ पच्ची ग्राम कटो करना बच्चों चलो कि गए बच्चो सौ पाँ गए जीरो चार सौ दो गए बच्चों दो अट्ठ सौ पज गए बच्चो तीन किलोग्राम किो गए बच्चों तीन तीन किलोग्राम सौ भी ग्राम ठीक है बच्चों अग् देो नौ किलोग्राम ते छः सौ पांच ग्राम छः किलोग्राम ते दो सौ पचहत्तर ग्राम पाँच सौ जीरो पीरो दस हो गया, बच्चों सौ सत्त गए बच्चों तीन पाँच सौ दो गए बच्चों तीन तो किलोग्राम कि हो गया बच्चों नौ चौ छे गए तीन तीन किलोग्राम तो तीन सौ ती ग्राम आगे देखो आठ किलोग्राम सौ साठ ग्राम तीन किलोग्राम तो एक सौ पाँह ग्राम घटा करना बच्चों ग्राम कि आ गया जीरो छे जो पाँच गए एक तीन सौ एक गए दो किलोग्राम कि आ गया बच्चों किलोग्राम आ गया अठ सौ तीन गए बच्चों किलोग्राम से दो सौ दस ग्राम ठीक है बच्चों अगे देखो छे किलोग्राम ते किलो तो तीन सौ भी ग्राम चार किलोग्राम तो एक सौ पचहत्तर ग्राम घटो करा दस हो गया बच्चों आ एक हो गया दस सौ पाँच गए पाँच आ ग्यारह हो गया बच्चों आ दो हो गया ग्यारह जो सत्त गए चार दो गया एक किलोग्राम कि छे जो चार गए दो दोलोग्राम एक सौ पताली ग्राम ठीक है बच्चों अगे देखो चार किलोग्राम ते पाँच सौ ग्राम एक किलोग्राम दो सौ पाँ ग्राम तो करा जीरो दस चार दस सौ पाँच गए पाँच चार सौ दो गए दो चार सौ तीन एक गए तीन तीन किलोग्राम से दो सौ पाँ ग्राम ठीक है अगे देखो सत्त किलोग्राम चार सौ पच्ची ग्राम छे किलोग्राम सौ अस्सी ग्राम, ग्राम। कटोकरांगे करा पाँच बारह बारह चौ अठ गए चार तीन हो गया तीन सौ एक दो गए बच्चों एक किलोग्राम कि हो गया बच्चों सात सौ छः गए एक किलोग्राम एक, किलो एक सौ पताली ग्राम ठीक है बच्चों अगे देख सवाल नंबर तीन दिलप्रीत सिंह ने पाँच किलोग्राम तो पाँच सौ ग्राम आलू ते दो किलोग्राम तो ढाई सौ आप कही दो सौ पड़ा ग्राम गोभी खरीदी है ठीक है तो दसो उसने कि सब्जी खरीदी है दिलप्रीत ने आलू खरीदे ने पाँच किलो पौ ग्राम तो जी गोभी खरीदी है दो किलो तो ढाई सौ ग्राम यदा आपने की करना है बच्चों जोड़ करना है चलो जोड़ कर हैं पाँच किलोग्राम सौ ग्राम तो दो किलोग्राम तो ढाई सौ ग्राम जोड़ करते जीरो पाँच सत्त ठीक है यदा ग्राम हो गया तो किलोग्राम कि होगा ਅੰਤ ਇਹ ਦੋ 7 7 ਕਿਲੋਗ੍ਰam ਆਪਾਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ 7 ਕਿਲੋਗ੍ਰam ਤੇ 750 ਗ੍ਰam ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਖਰੀਦ ਲਈਏ ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ ਅੱਗੇ ਰਹਿ ਹਰਦੋਦ ਦਾ ਭਾਰ ਉਸ ਦੇ ਭਰਾ ਦੇ ਭਾਰ ਤੋਂ 20 ਕਿਲੋ ਤੇ 500 ਗ੍ਰam ਘਟ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਘਟ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਘਟੋ ਕਰਾਂਗੇ ਜੇਕਰ ਉਸ ਦੇ ਭਰਾ ਦਾ भार बहठ किलोग्राम ते से सौ ग्राम है वो दाए हर दा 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 हर दा तो हरजोत का भार ता भार कि बच्चों बाहठ किलोग्राम से 750 सौ ग्राम हरजोत का भार आप भाई तो कि घट है कि घट है भी किलोग्राम से 500 सौ ग्राम घट है चलो आप इस तो हम की कर दें घटो करा चलो कर दें घटो बाहठ किलोग्राम ਤੇ 750 ਗ੍ਰਾਮ ਐਸੋ ਆਪਾਂ ਨੇ 20 ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਤੇ 500 ਗ੍ਰਾਮ ਘਟਾਣਾ ਚਲੋ ਘਟਾਉਂਦੇ 0 5 ਤੇ 2 ਤੇ ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬੱਚੋ 2 6 ਚ ਜੋ 2 ਹੋ ਗਏ ਬੱਚੋ 4 ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹਦਾ ਭਾਰ ਕਿੰਨਾ ਹੈ ਬੱਚੋ 42 ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਤੇ 250 ਗ੍ਰਾਮ ਉਹਦਾ ठीक है बच्चों आगे देखो एक व्यापारी ने अस्सी किलोते सौ ग्राम सेब खरीदे दे चार किलो चार सौ ग्राम सेब खराब निकले बाकी बचे चंगे सेबा का भार दसो व्यापारी ने किन्ने सेब खरीदे अस्सी किलो पांच सौ ग्राम तो ख़राब किन्ने निकले चार किलो चार सौ ग्राम तो बाकी बचे तो आप बाकी जो भी होंगे आप, आप करते हैं बच्चों घटो करते हैं चलो घटौ करते अस्सी किलो पाँच सौ ग्राम चुप ने चार किलो ग्राम तो चार सौ ग्राम अपने घटाना जीरो जीरो एक ये तो ग्राम हो गया बच्चों किलोग्राम कि हो गया बच्चों दस हो गया आ सत्त हो गया दस सौ 4 गए 6 7 यानी कि किन्ना ओ, किन्ने सेब ओदे सही सेब है किन्ने ਬੱਚੋ 76 किलोग्राम ਤੇ 100 ग्राम ਦੇ सेब ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਹੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਚੰਗੇ सेब ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨੰਬਰ 6 ਇੱਕ ਹਾਰਪੀੜੇ ਤੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਸੰਸਥਾ ਨੇ ਪੂਜੇ ਹੋਏ ਛੋਲੇਆਂ ਦੇ ਪੈਕਟ ਵੰਡੇ। ਹਰ ਇੱਕ ਪੈਕਟ ਦਾ ਭਾਰ 2 ਕਿਲੋ ਸੀ। ਜੇ 450 ਪੈਕਟ ਵੰਡੇ ਗਏ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕਿਲੋ ਗ੍ਰਾਮ ਛੋਲੇ ਵੰਡੇ ਗਏ? ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਬੱਚੋ। ਦੇਖੋ, ਇੱਕ ਪੈਕਟ ਦਾ ਭਾਰ 2 ਕਿਲੋ ਹੈ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਕਟ ਵੰਡੇ ਨੇ 450। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ? 450 ਨੂੰ ਆਪਾਂ 2 ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਦਾਂਗੇ? ਗੁਣਾ ਕਰਾਂਗੇ। 0 2 0, 5 2 10, 1 ਕੈਰੀ, 4 2 8 1 9। ਯਾਨੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿਨੇ 900 किलोग्राम जोड़े है वह भुजे हुए जोड़े छोले वो बंडे गए ठीक है बच्चों ये एक्सरसाइज थोड़ी तो कंप्लीट थैंक यू चो.